हेलो दोस्तों, वेलकम टू खान ऑटो सर्विस। तो आप ये देख सकते हैं हमारे पास ये स्प्लेंडर DSC, इसमें कलर की दिक्कत है, गाड़ी के पिकअप बिल्कुल नहीं है। हमने इसका जैसे देख सकते हैं क्लच खोल दिया है। अब सब क्लच में दिक्कत है। ये स्प्लेंडर ओल्ड का डाल रखा है, इसमें आता है 3 टांग वाले, ये डाल रखा है 4 टांग वाला। तो ये भी देख सकते हो, बंदे ने कहीं खुलवाया था, कह रहा भाई ये मुश्किल से 2 दिन चलते प्लेटें, तो हम इसमें वही डालेंगे। और इसका जो जेनवन आता है 3 टांग वाले, ये गाड़ी BS6 है, इसमें वही आया है जेनवन। तो जैसे देख सकते हैं बिल्कुल गाड़ी में पिकअप था नहीं उस समय, मैंने आपको दिखाया था। अब इसको पैक करते हैं, सामान धुलवाते हैं पहले, फिर इसको पैक करते हैं। तो इसका सामान धुल के तैयार हो चुका है। अब देख सकते हैं उसका जो जेनवन आता है क्लच का सामान, वो मैंने मंगवा लिया है। अब सेंटर वगैरह पूरा कंप्लीट मंगवाया है। अब इसको पैक करते हैं और देखते हैं इसका पिकअप कैसा है।